प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है एक्सकेवेटर। एक्सकेवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है बुलडोज़र। बुलडोज़र को हिंदी में बुलडोज़र कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर को हिंदी में मोटर ग्रेडर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है एस्फॉल्ट पेवर। एस्फॉल्ट पेवर को हिंदी में डामर पेवर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कंक्रीट मिक्सर ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक को हिंदी में सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। कंक्रीट पंप ट्रक को हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। Move it to the left. Okay, keep it coming. प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में ट्रेंचर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है वाटर टैंकर। वाटर टैंकर को हिंदी में पानी का टैंकर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है बिटुमेन स्प्रेयर। बिटुमेन स्प्रेयर को हिंदी में बिटुमेन स्प्रेयर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है मिलिंग मशीन। मिलिंग मशीन को हिंदी में रोड मिलिंग मशीन कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है सॉइल कॉम्पैक्टर। सॉइल कॉम्पैक्टर को हिंदी में मिट्टी दबाने वाली मशीन कहते हैं।